आपको हिचकी आती है तो उसे ठीक करने के लिए आप पानी पीते हो या 1 मिनट के लिए सांस रोकते हो? नमस्ते, मेरा नाम है काजल और आज सुबह से मैं हिचकियों से परेशान हूँ और बहुत लोगों ने मुझे बहुत सारे सजेशन दिए। कुछ लोगों ने कहा कि पानी पी लो, कुछ लोगों ने कहा कि सांस रोको 1 मिनट के लिए ठीक हो जाएगा और मैंने भी सब कुछ ट्राई किया पर मेरी हिचकी तो जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। तो परंपरा अनुसार मैंने YouTube पे सर्च किया कि हिचकी कैसे रोकते हैं और YouTube पे रेमेडी देखने के बाद मैं सिंपली चली गई अपने किचन में फ्रिज से बर्फ निकालने के लिए, क्योंकि उसमें बताया था कि ठंडी बर्फ खाने से आपका हिचकी ठीक हो सकता है। तो चलो मैंने भी इसे ट्राई कर लिया और बर्फ खाने के बाद मेरा मुँह और दिमाग का ऊर्जा पुर्जा सब ढीला हो चुका था। लेकिन यार बर्फ खाने के बाद तो मेरा हिचकी सच में गायब हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।